Assalamu alaikum ji and welcome to an episode of Zenith Impacts, the environmental conversations. Zenith Impacts is an initiative of Zenith Public Relations where we want to focus on sustainability, particularly of the environment, of the culture, of society at large. This series, the Environmental Conversations, is made in collaboration with Philip Morris Pakistan, where we want to focus on environmental sustainability, what's the past, what's the present, what's the future. And essentially within that campaign, we want to talk to change makers and change enablers of the country who are involved in this sector, who are making their changes, who are bringing positive change to the table. In this episode, we have two really amazing people. We have Afia Salam, who's a journalist, who's a mentor, who's an old friend. And she's also an environmental activist, also a social activist as well. And when it comes to environmental sustainability in Pakistan, she's one of those few leading voices who has been talking about multiple issues since a very long time. Joining us also is Shahzad Qureshi, who's an entrepreneur, and at the side, he is also passionate about the environment and has done multiple projects, particularly surrounding the urban forest concept on the Miyawaki method. So thank you everyone for joining us. Pehla question, I think, Shahzad sahab se hoga ki ye hum itne ped paudon ke beech mein baithe hain, ye hai jagah kya? Assalamu alaikum ji. Thank you for coming. Welcome to the Urban Forest Park, जिस पे हम पिछले 5 साल से काम कर रहे हैं. ये एक नेबरहुड पार्क था जो कि बेसिकली इन एन अटशल कचरा कुंडी था. उसको हमने कन्वर्ट किया एक अर्बन फॉरेस्ट पार्क में, एक ऑक्सीजन फैक्ट्री में, और एक इंगेजिंग स्पेस फॉर द नेबरहुड एज अ ग्रीन स्पेस, जहाँ वो आएँ, टाइम गुजारें और वो रिस्टोर करें हम लोगों का वापस पार्कों में आना और यहाँ टाइम गुजारना, ताकि वी गेट बैक टू आवर नेचर बेसिकली. तो एज़ यू कैन सी, इट इज़ नाउ सराउंडेड बाय ट्रीज ऑल अराउंड एंड दीज आर ऑल नेटिव स्पीशीज ऑफ द लैंड. तो इसका जो बेनिफिट ख़ास तौर पे हमारे लिए है वो मैनी फोल्ड ज़्यादा है, और हमारे अलावा ये उन तमाम स्पीशीज़ का घर है जिनको हमने उजाड़ दिया अदरवाइज़. तो यहाँ पे आपको हर किस्म की डिफरेंट स्पीशीज़ जो है वो रेंगती हुई, उड़ती हुई, घूमती हुई नज़र आएंगी, जो कि एक एनवायरनमेंट को बैलेंस करती है. आई नो यू वर्क रियली हार्ड ऑन दिस प्रोजेक्ट एंड यू बीन वर्किंग वेरी फास्ट एंड फ्यूरियस ऑन दिस फॉर मेनी इयर्स अमंगस्ट अ सीरीज ऑफ चैलेंजेस एज वेल. सो थैंक यू फॉर मेकिंग दिस एज वेल. थैंक यू फॉर ब्रिंगिंग दिस टू अ सिटी लाइक कराची वेयर वी डेस्परेटली नीड इट. We have always needed it, we just didn't know this is what we need. Pehla sawal main Afia ji se karunga wo ye hai ki I've known you since 2011 now. And ever since I've known you, you've been talking about environmental sustainability and climate change, global warming, one of as many keywords as you can think of around the environment, but you have been a big activist for this cause since a very, very long time. By and large, corporations, governments, public have just started talking about this now. Jo critical mass hai wo to ab hit ho raha hai into that conversation, or so I feel at least. You have been a part of this conversation since much before. What brought you to that point? What made you believe that, okay, this is a problem that is headed our way? Much before it became the hottest topic on this planet. Thank you very much, and you know, I think you are exaggerating my capabilities and my involvement. There have been people here much before me who've been doing talking about these issues. I think I came 30 years too late to this, because I did my master's in geography, in physical geography, where this is all what I learnt about the environment, about biodiversity, etc. And professionally, then I went into a completely different field. And it was, I mean, I did go into journalism, which obviously was not what I studied. Right. But while doing journalism, of course, these were the causes that appealed to me. I would write about it, or I would, you know, sort of bring it up in my pieces.
But then I got a chance to work for an environmental organization, which is the Pakistan office of the world's largest environmental union, IUCN. And when I reached there, one of my late friends, she was the first person who phoned me up and she said ke 30 saal ke baad tum ab wo karne lagi ho jo tumne padha tha. So that was like hitting the recall button. So I was able to get, if you want to use the the word that is in, I was able to get the conversation. I was able to understand, although I was in the communication swing, but I could get the science behind climate change because, you know, like I said, it was a recall button. And I then got deeper and deeper into it because when you look around, I could see, I've grown up in this city, this is my city, and I could see the changes for the better and I could see the changes for the worse. Better so was because of the efforts of people who have preceded me working in this space, who I got to know when I got into that, in that organization. There were people working for the preservation of biodiversity. There were people who were working to, restore our forest cover. And those are very, very difficult things. And those are the things you don't really get any validation for. You are not in the public eye. You know, you're out there in the boonies, you're exposing yourself to so many dangers and yet you're going and doing it. So I was inspired actually by those people who were already working in those space. And I realized that, you know, this is it. You know, this is what I want to do. Not that I would give up whatever else I was doing. Like, I'm very passionate about looking at things with a gender lens. Being from the media, having over 3 decades of experience in different fields of media, I feel that that is a very, very important player in our development, in our issues, in our solutions, and highlighting problems. And I feel that I need to play my part in seeing it, do it in a right way, in an ethical way. So I still do those things. I'm still, vested into those fields as well. But I see those clear linkages because this is an intersectional issue. So climate change and environment is not something you can box in. कि जी ये तो वो हैं जो दरख्त उगाते हैं या वो जाके बीज के पीछे पड़े हुए होते हैं उनको बचा रहे होते हैं नहीं लाइक ही सेड जस्ट दिस वन स्पेस शोज यू दैट इट इज़ एन इकोसिस्टम व्हाट एन इकोसिस्टम एक्चुअली मींस कि आपने यहाँ पे सिर्फ पौधे लगाए तो आपके यहाँ पे परिंदे भी आना शुरू हो गए आपके वो जो इंसेक्ट्स हैं जो कि आपके बायोडाइवर्सिटी का हिस्सा हैं वो आना शुरू हो गए यहाँ पे चिड़ियाँ जितने जितने मुख्तलिफ किस्म के वो परिंदे जिनको हम भूल चुके थे जिनकी आवाज़ें हैं वो आना शुरू हो गई और ये कराची के जो जैसे बड़े शहर वे एक्सपेंस को अगर आप मेजर करें तो उसके ऊपर एक छोटा सा डॉट है बिल्कुल बिल्कुल ठीक लेकिन जी इस चीज़ की गमाजी है कि इस तरह के कई डॉट्स की गुंजाइश कराची के अंदर है ना सिर्फ गुंजाइश है बल्कि उसकी ज़रूरत है अगर हम दोबारा इसको बेहतर करना चाहते हैं क्योंकि जो ह्यूमन फुटप्रिंट है उस वो बैलेंस में नहीं है वो बहुत ज़्यादा उसका तनासुब बढ़ चुका हुआ है सो इसलिए फिर मैं इस फील्ड में भी हूँ बिल्कुल सही एंड वी आर ऑल वेरी ग्रेटफुल फॉर इट बिकॉज स्पीकिंग फ्रॉम अ वेरी पर्सनल लेंस जो पहली खिड़की मुझे दिखाई गई कि हमारे इर्द गिर्द क्या हो सकता था और क्या है वो शायद मुझे आप ही ने दिखाई थी सबसे पहली बार तो आई एम वेरी लकी टू नो यू आई एम वेरी लकी टू हैव यू ऑन दिस पॉडकास्ट बट टू हैव यू इन माय लाइफ एज वेल एज अ रिजल्ट ऑफ इट आई एम रियली ऑनर्ड शहजाद साहब से क्वेश्चन आपने ये शुरू किया 2016 के अंदर ट्री प्लांटिंग बिकेम द न्यूएस्ट हॉटेस्ट थिंग टू डू मे बी इन 2020 तो 2020 से 4 साल पहले किस तरह ख्याल आया कि अच्छा सारे काम छोड़ के हम साइड में पौधे लगाते हैं जिस तरह सारे लोग रह रहे थे उसी तरह मैं भी अपनी ज़िंदगी गुजार रहा था बड़े सुकून के साथ वेकेशंस पे जा रहे हैं बच्चे पढ़ रहे हैं काम कर रहे हैं कारोबार कर रहे हैं और 15 में एक हीट वेव आई थोड़ा लोगों ने सोचना शुरू किया थोड़ा हमें भी ज़ाहिर बुरा लगा सबको बुरा लगा उस ज़माने में कुछ थोड़ा रिसर्च पे समझ में आया कि जी पौधे जो हैं वो कम हैं ये हीट अर्बन हीट आइलैंड इफ़ेक्ट जो है जो हीट वेव आई भी है उसकी क्या वजूहत हैं क्योंकि जी कंक्रीट बहुत लगा दिया है गर्मी तो बढ़ी नहीं है लेकिन साथ साथ ये कि उसको एब्जॉर्ब करके आप अपने पास
स्टोर कर लेते हैं और फिर उसके बाद वो सारी दिन और रात जो है वो रिलीज होती रहती है. उससे बचने के लिए शेड होना चाहिए. शेड किस चीज़ का होता है? शेड ग्रीन चीज़ों से होता है. अच्छा जी, वो ग्रीन क्यों नहीं है हमारे पास? भाई ग्रीन इसलिए नहीं है कि ग्रीन आप लगा नहीं रहे हैं और जो लगे हुए हैं उन्हें काट रहे हैं. दरख्तों की एक ही वैल्यू थी और आज भी मेजॉरिटी के पास सिर्फ एक ही वैल्यू है दरख्त की, कि वो खूबसूरत नज़र आने चाहिए. उससे या तो हमें फल मिलना चाहिए या उसके ऊपर फूल लगने चाहिए. उसके अलावा जो भी चीज़ उगी हुई है वो बेकार है. तो वो कॉन्सेप्ट्स जो इतनी प्रिवेलेंट हैं हमारी लाइफस्टाइल के अंदर एम्बेड हो चुके हैं कि हम भूल चुके हैं कि इन दरख्तों का होना अशद ज़रूरी है सिर्फ हमारी ज़िंदगी को कंटिन्यू रखने के लिए. ये नहीं था हमारे पास भी. तो जब उस पर काम शुरू हुआ हमने कहा यार अच्छा अब इसका एज एन इंजीनियर यू ऑलवेज ट्राई टू फाइंड सॉल्यूशंस. ढूंढना शुरू किया, एक मेथड नज़र आया, हमने कहा यार इसका ट्रायल करते हैं. बिकॉज जैसे सारे पाकिस्तानी एक शॉर्ट टर्म विजन के साथ हम भी वही हैं, तो यार फ़ौरन क्या है इसका इलाज हो सकता है? बिकॉज एक दरख्त लगाओ और उसे 20 साल तक पालो और उसको दरख्त बनाओ, ये तो हम नहीं कर सकते. ये तो कोई और करेगा, या हमारी दादा परदादा ने लगाने थे, वो तो नहीं लगाया उन्होंने, तो हम क्यों करें? ये मुझे एक सोल्यूशन नज़र आया कि यार 3 साल में एक सेल्फ सस्टेनिंग फॉरेस्ट खड़ा हो जाता. फॉरेस्ट एक बहुत दूर एक चीज़ होती है जहाँ जंगल होता है, जिसमें एक मिथिकल कॉन्सेप्ट है ना, बहुत मिथिकल कॉन्सेप्ट है. शहर के अंदर तो कोई ऐसी कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है कि जी आप फॉरेस्ट. बट वो मेथड देख के जो है बड़ा जादुई लगा, मैजिकल. मैंने कहा लो जी एक जादू नज़र आया, चलो ट्राई करते हैं उसको. ट्राई किया, सोल्यूशन नज़र आ गया. उसमें हर चीज़ पॉजिटिव थी. वो कहते हैं जी इसमें सारे नेटिव स्पीशीज़ लगेंगी. नेटिव और फॉरेन का फ़र्क समझ में आया कि क्यों फॉरेन स्पीशीज़ जो है नहीं होनी चाहिए और क्यों सिर्फ यहाँ की मकामी स्पीशीज़ चाहिए, एक चीज़. फिर उसके बाद उनको अगर एक साथ लगा देंगे और उसमें कोई केमिकल भी नहीं डालना, फर्टिलाइज़र नहीं डालना, उसकी 3 साल के अंदर मिनिमम पानी के साथ वो एक जंगल के तौर पर खड़ा हो जाता है. फिर उसमें हर किस्म की चीज़ें आपको नज़र आना, चिड़िया नज़र आएगी, बीज नज़र आएंगी, हर चीज़ बटरफ्लाई वापस आ जाएगी. मैंने कहा इतना मैजिकल कॉन्सेप्ट है तो ये क्यों नहीं हो रहा? तो हमने कहा यार लेट्स ट्राई दिस आउट, ज़्यादा फेल हो जाएंगे. तो शुरू किया, 1.5 साल में वो बेहतर हो गया. तो शुरू कर दिया उसको, चल पड़े. पहला इरादा ये था कि एक छोटा सा पायलट लगाएंगे और सुकून होगा, हमारा अपना एक जंगल है एक छोटा सा. फिर हमने कहा यार ये तो अच्छा हो गया, तो ये तो अब लालच जो है आपको पता है ग्रीड बड़ी बुरी चीज़ है. तो हमने कहा यार इस पार्क को फिर करते हैं, क्योंकि ये तो छोड़ दिया तो ये पार्क बाकी जैसी पार्कों की तरह हो जाएगा, इसको काट पीट देंगे. तो हमने लड़ भिड़ के ये पार्क अडॉप्ट कर लिया. फिर ना सिर्फ ये कि यहाँ हमने जंगल उगाने थे या फॉरेस्ट लगाने थे, फॉरेस्ट के अलावा हमने इसको कहा यार अब उसमें वो तमाम विशलिस्ट डालते हैं जो एक पार्क में होनी चाहिए. हमें पार्क का जो कॉन्सेप्ट सारी ज़िंदगी बेचा गया है कि बड़े बड़े घास के तख्ते होंगे, 4 बेंचें लगी होंगी, 4 दरख्त लगा दो, झूले लग जाएंगे अगर बहुत ज़्यादा किसी ने तीर मारा तो बच्चों के लिए, और दैट्स अ पार्क. बिल्कुल हाँ, पेवर्स होने चाहिए वहाँ बहुत सारे, ठीक है ना, कॉन्क्रीट पेवर्स बहुत जरूरी है. उसके बगैर अगर और वो जो लगे उनको उखाड़ के दोबारा लगाओ ताकि वो खूबसूरत दीवार होनी चाहिए उसकी. वेयर इज दैट ग्रीन मास और इंफ्रास्ट्रक्चर विच इज द पास्ट पार्ट ऑफ द पार्क? वो नहीं होता. हमने कहा नहीं हम चेंज करेंगे सारा. सबसे पहले ये कि जी हमने दरख्त बहुत लगाने, इतने लगाने, 3 एकड़ का पार्क है, हम 50,000 दरख्त लगाएंगे, ये हमारा टारगेट था. फिर उसके लिए पानी कहाँ से लाएंगे? पानी हम सीवरेज से हम उठाएंगे, उसको हम फिल्टर करेंगे. मतलब ये सारे ख्वाब देखे जो हमने ज़िंदगी में कभी सोचा नहीं था ना पता था कैसे होगा. फिर ढूंढते रहे, रिसर्च करते रहे, ट्रायल करते रहे अपने तौर से. वो सारी चीज़ें जो हमारे ख्याल था एक सस्टेनेबल पार्क में होनी चाहिए वो खड़ा करेंगे. और अल्लाह मियाँ ने मतलब साथ देते चले गए. पैसे कहाँ से आएंगे नहीं पता था. उसके लिए भाग दौड़ की, लोगों से मांगा. सबसे पहले हम फ्री में लोगों से हेल्प मांगते हैं, फिर कोशिश करते हैं उनसे कम से कम पैसों में काम कराया जा सके. तो अपनी कासाएँ गदाई लेके हम जगह जगह भागते रहे और उसको यू नो कोशिश करते रहे. तो यहाँ तक आ गए. ये शायद मेरा ख्याल है हम 1.5 साल लेट हैं इसमें, यहाँ तक आने में. बट अब एक ये मॉडल खड़ा है, एक नेबरहुड का पार्क है जहाँ इस वक्त तकरीबन 36,000 पौधे लगा चुके हैं हम. यहाँ पानी सारा नाले से उठाते हैं, उसको हम फिल्टर करते हैं, उसको एक झील में सेव कर लेते हैं. एक झील बनाई हमने, उस झील से हम फीड करते हैं इस पूरे फॉरेस्ट को. पानी का कोई स्ट्रेस नहीं. उसी के अंदर हमने एक पोर्शन बना दिया जहाँ ऑर्गेनिक वेजिटेबल गार्डन है, जहाँ हम
तीन साल से सब्जियां बांट रहे हैं मोहल्ले को फ्री ऑफ कॉस्ट। अभी इस प्रोग्राम को शुरू करने से पहले खातून बाहर गाड़ी रोक के खड़ी थी, कहने लगी सब्जी कौन सी लगी है मुझे ज़रा सब्जी ज़रा दे दें। तो मेरा बंदा गया, उसने हार्वेस्ट किया और उनको सब्जी दे दी, बिकॉज उसका टेस्ट जब वो एक दफ़ा खा लेते हैं तो फिर उसके बाद वो कहीं और उनके लिए जाना मुश्किल हो जाता है। हमने इसी के अंदर अब एक कॉम्पोस्टिंग का सिस्टम, मोहल्ले का कचरा जमा करके उसको यहीं कहीं खाद बना देंगे और उसकी जो रिसाइकलेबल्स हैं वो उठा के हम भेज देंगे रिसाइकलिंग सेंटर्स में, उस पर काम शुरू कर दिया है। ये तमाम चीज़ें जो हैं हमने एक पार्क के अंदर खड़ी कर दी हैं और ये एक मॉडल खड़ा कर दिया कि यार ये देख लें ये सब मौजूद है और ये हो सकता है, एक पार्क में हो सकता है तो बाकी जो 3,500 पार्क शहर के वहाँ क्यों नहीं हो रहा ये। तो ये अब इस ज़ाहिर है कि वो लालच बढ़ती चली जा रही है, अब हम चाह रहे हैं हम पूरे कराची में कर दें। और जैसा कि आपने कहा ये हमारी जो गॉड मदर फॉर दिस होल कॉन्सेप्ट जो है वो साथ बैठी हैं, तो शी इज़ इन्हीं को मैं तंग करता हूँ, यही हैं जो अलम लेके इसका जो है ना जगह जगह बात भी करती हैं, लड़ते हैं हम लोग जितना लड़ सकते हैं। तो ये अब दैट्स वेयर इट हैज़ कम टू दिस पॉइंट। बिल्कुल, आई रिमेंबर जब मैं पहली बार आया था अर्बन फॉरेस्ट, ये शायद आज से 3 साल पहले की बात होगी, 2018 या 2019 की बात होगी शायद ये, तो आपका एक टेस्ट आगे फॉरेस्ट का एक जमकट्टा बना हुआ था, उसके बीच में से एक तंग रास्ता था जो जाता था, उधर दो बेंचेस रखी होती थी। इत्तेफाक ये था कि मेरा आना उस टाइम पे हुआ जिस टाइम पे शदीद एक हीट वेव चल रहा था कराची में, और मुझे याद है मैं उस पाथ के अंदर से गया, बैठा हूँ जाके बेंच में, और अचानक से जब शहर पूरा उस वक्त लग रहा था कि जैसे आग पे हो, मैं एक ठंडी जगह पे बैठा हुआ था जिधर आवाज़ भी अच्छी आ रही थी, परिंदों की आवाज़ ऑलरेडी आ रही थी और 3 से 4 डिग्री कम एटलीस्ट महसूस हो रहा था। आपने इसी चीज़ का एक जिक्र किया कि एक तरीके से हम सब जिंदगी जीते आए हैं और वो बड़ा आसान तरीका है कि उसी पाथ पे चलते रहें। एक कंज्यूमर ड्रिवन एक सोसाइटी के अंदर सिंगल यूज़ आइटम्स की प्रिवेलेंस होना बड़ा आसान है टू गेट यूज टू दैट लाइफस्टाइल। आपने चिप्स खाए, चिप्स का पैकेट फेंक दिया, सिगरेट पी, सिगरेट का बट फेंक दिया, आपने पानी की बोतल ली, पानी पी के फेंक दी बाहर। उस हैबिट में से निकलना कितना आसान कितना मुश्किल, बिकॉज आई नो पर्सनली बोथ ऑफ यू आर ऑल्सो इम्प्लीमेंट कंजर्वेशन इन योर ओन लाइफ स्टाइल्स एज वेल। हाउ ईजी हाउ डिफिकल्ट वॉज इट? बहुत क्लीशेड लगेगा इसका जवाब, लेकिन एक आप एक दफ़ा इरादा कर लें तो मुश्किल नहीं है। मैं अभी जब दाखिल हुई थी, अभी भी आप देख सकते हैं पानी की जो बोतल है वो मेरे पास पिछले 5 साल से है, भरती हूँ, ले आती हूँ, वापस जाके धो के फिर से भर लेती हूँ। यहाँ मैं आते हुए पर्स है मेरे पास, एक छोटा सा लेकर आई थी, लेकिन वरना यूजुअली मेरे कपड़ों में जेबें होती हैं, उस जेब के अंदर एक फोल्डिंग बैग है, कोई भी चीज़ ख़रीदनी है वो मेरा बैग आगे हो जाता है। इसी तरह से फोल्डिंग ग्लास भी होता है मेरे पास। सो मैं कोई तीर नहीं मार रही, कोई मैंने ऐसा काम नहीं किया जिसमें मुझे कोई बहुत ज़्यादा कोई मुश्किल हो, क्योंकि कितनी मेरी ज़िंदगी मुश्किल हो गई है ये सब करने की वजह से, नहीं हुई मुश्किल। मेरे घर में अब उस तरह से प्लास्टिक की थैलियाँ नहीं आती हैं, वो कहीं उड़ती नहीं फिरती हैं, दूसरे लोगों की उड़ती हैं मेरे घर तक पहुँच जाती हैं, लेकिन मेरे घर से कहीं और नहीं जाती हैं। ठीक है, मेरी गाड़ी के अंदर अगर आप देखें उसमें बोतलें हैं, ग्लास हैं, सब अपने वही, मैं अगर जूस के दुकान पे रुकती हूँ तो मेरी अपना ग्लास उनके आगे होता है, इसके अंदर जूस डाल दीजिए। चाट खाने जाती हूँ, अपनी प्लेट दे देती हूँ, भाई इसके अंदर प्लेट अगर डाल दो मुझे, या फिर इंसिस्ट करती हूँ कि मुझे डिस्पोजेबल मत दें, आपके पास कांच की जो चीज़ें हैं उसमें दें, मैं पी के आपको वापस करूँगी, आप धो के इस्तेमाल करें दोबारा। सो इट टेक्स दैट इंटेंशन टू चेंज। मुश्किल नहीं है, इस तरह की जो चीज़ें हैं वो हमारे यहाँ पहले भी थी और पहले यही चीज़ें होती थी। सो एक कल भी मैं इस मौजू पे बात कर रही थी, एक कॉन्सेप्ट है ड्रॉ डाउन का। ड्रॉ डाउन में वो ये बताते हैं कि आप एक स्टेप बैक कीजिए और कई ऐसी चीज़ें जो आप पहले करते आए थे, आपसे मुराद हम यही हजरत इंसान, बिल्कुल वो सही थी। ज़रूरी नहीं है कि हर नई चीज़ सही हो और हर पुरानी चीज़ गलत हो और उसको हमें डिस्कार्ड करके नई ही चीज़ को लेना चाहिए। ठीक है ना, जो आपने कंज्यूमरिज्म की बात की, कंजम्पशन की बात की,
हर एक नए कपड़े बनाता है, लेकिन वो फास्ट फैशन का जो अप कॉन्सेप्ट है, जो आपकी मैन्युफैक्चरिंग की वजह से आपकी कॉस्ट इतनी कम हो गई है कि इट हैज़ बिकम कन्वीनियंट. तो एक सिर्फ आपको उसमें मुश्किल जो पेश आती है वो ये कि आपको उस कन्वीनियंस के जिसके आप आदि हो गए हैं, यू हैव टू लेट गो ऑफ दैट कन्वीनियंस. आप तब तक इस्तेमाल करें जब तक वो कपड़ा ख़राब नहीं हो जाता, वजह इसके क्या वो इन नहीं है. बिल्कुल ठीक है. सिमिलरली ये जो चीज़ें मैं कह रही हूँ, जाके घर पे धोनी पड़ती है, अदरवाइज जस्ट चेक इट आउट ना. आप बाजार से खरीदते हैं और आप फेंक देते हैं विदाउट रियलाइजिंग कि उसकी क्या कॉस्ट होती है. कॉस्ट से मेरी मुराद ये कि ज़्यादा पुरानी बात नहीं है, सिर्फ एक ही साल पुरानी बात है, जब कराची में बारिश हुई थी. बिल्कुल, कोई ऐसी अनहोनी चीज़ नहीं है. लेकिन अर्बन फ्लडिंग कहाँ से आई है, क्या वजह है कि वो जो नाले हैं जिनको अब मिसमार किया जा रहा है, जिससे लोगों की ज़िंदगियाँ भी बहुत ज़्यादा बुरी तरह मुतासर हो रही हैं. एक तो वो नाले तंग हुए, एक वजह वो थी, इंक्रोचमेंट एक वजह है. और इसमें मैं उन लोगों को हरगिज़ कसूरवार नहीं ठहराऊंगी, सिर्फ जो वहाँ रह रहे थे उनके रहने की कौन सी जगह प्रोवाइड की गई है. बिल्कुल, पुअर हाउसिंग हमारे यहाँ है नहीं. और उसके अलावा लोगों ने उनको अलाउ किया लीगली कि वो वहाँ रहें, तो एक तो वो चीज़ है. लेकिन वो जो नाले जब साफ़ कर रहे हैं तो वहाँ से वो जो एक अंबार निकल रहा है जिसके तोदे आपके नालों के दूसरी तरफ दोनों तरफ खड़े हैं जी. वो कौन फेंकता है, वो कहाँ से आते हैं, क्या वजह है वो, क्या वो वजह नहीं है हमारी अर्बन फ्लडिंग की. सो वी हैव टू सी द कॉज एंड इफेक्ट कि ये क्या है. बिल्कुल, आप अपने समंदर से आप मछली नहीं खा सकते अपने किनारे. आप एक साहली शहर में रहते हुए आप साहिल से समंदर वो फ़ायदा नहीं उठा पा रहे. आफिया ने एक बात की शजान, आपसे मेरा ये सवाल होगा, उन्होंने कॉज एंड इफेक्ट की बात की. मेरी आपकी ये काफ़ी बात हो चुकी है, बट फॉर द लार्जर ऑडियंस देयर इज अ लॉट ऑफ स्मॉल इवेंट्स दैट हैव हैपेंड अराउंड अस एज अ रिजल्ट ऑफ क्लाइमेट चेंज दैट वी माइट नॉट रियलाइज इट, दैट वी माइट नॉट नोटिस एज मच. आफिया ने जिक्र किया कराची में बारिश का, उस बारिश को अर्बन फ्लडिंग कन्वर्ट होना, obviously it's a sign of a deteriorating environment. But वो छोटी चीज़ें क्या हैं जो हम सब के इर्द गिर्द हैं जो हमने कभी नोटिस नहीं की है? यार छोटी से ज़्यादा, अभी चार पाँच दिन पहले एक और ऐसी एंकर थे, वो आए हुए थे टीवी के, उन्होंने घूम रहे थे यहाँ पे, उन्होंने शूट किया एक प्रोग्राम और ही वॉज mesmerized. यार मैंने तितलियाँ देखी हैं, मैंने कितने अरसे के बाद तितलियाँ देखी हैं, मैंने तितलियाँ नहीं देखी इतने अरसे से. मैंने कहा वाह, अच्छा यहाँ उस वक्त को 10-12 तितलियाँ घूम रही थी उस वक्त इकट्ठा, तो उन्होंने उनको बहुत ही मज़ा आया, वो बैठ के कहने लगे यार तितली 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 करते रहे बड़े देर तक. माई पॉइंट इज़ हम नोटिस इसलिए नहीं करते हैं कि हम बहुत बिजी हो गए हैं एक रैट रेस के पीछे, कि यही एक तरीका है ज़िंदा रहने का. आप बाहर निकलें, जाएँ, काम करें, पैसे कमाएँ, बहुत सारे पैसे कमाने, थोड़े पैसे से किसी का गुजारा नहीं हो सकता, दरमियाने पैसे से नहीं गुजारा हो सकता, और अगर आप बहुत तेज़ी से और ज़्यादा पैसे की तरफ भाग नहीं रहे तो फिर इसका मतलब है आपके अंदर कोई मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट है. अगर आप स्लो चल रहे हैं और आप एक्चुअली खुश हैं उतने एफर्ट और उतने पैसों से, तो आप में कोई ख़राबी है ये, और उसकी वजह से आप इग्नोर कर रहे होते हैं हर साइन को अपने आस पास कि यार अच्छा यार ये भी चला गया, अच्छा ये नहीं हो रहा, अच्छा ये हो गया. अनलेस कोई बहुत बड़ी क्लैमिटी, अब मज़े की बात ये कि छोटे साइंस की तो अब ज़रूरत भी नहीं रही, बड़े साइंस आपके सर पे पड़े हुए हैं. मरी में जो हो गया वो एक बहुत बड़ा साइन है. हर साल ये तय है कि जी लाहौर बंद हो जाएगा सर्दियों में, फॉग हो जाएगी इतनी कि आप हिल नहीं सकोगे, स्मॉग इतनी होगी कि आप बाहर निकल के सांस नहीं ले सकते, ये तो तय हो चुका है. और कोई साइन नहीं चाहिए, अब किसी को जगाने बताने ये कहने की ज़रूरत नहीं है. हम ऑलरेडी दाखिल हो चुके हैं उस एरा में जहां अब इन आफात का सामना करने की तैयारी करनी है, बड़ी तेज़ी से करनी है, वरना आप पिछले साल अभी इस 2020 के अर्बन फ्लडिंग आपने मेंशन कर दी, आ गई एकदम से आ गई, ओहो यार ये क्या चीज़ होती है, एक साथ बहुत सारी बारिश भी हो जाती है और हम चौक हो जाता है शहर. जी बिल्कुल हो जाता है. अच्छा फिर उसके बाद ये कि साइक्लोन आने वाला था 2021 में. बिल्कुल ठीक है, वो तो शुक्र एक बुजुर्ग यहाँ बैठे हुए हैं हमारे जो इधर उधर कर देते हैं तूफान, तो बच गए हम. वो उससे कई गुना बड़ा था, वो गलती से अगर आ जाता तो
आप फिर कहते ओहो ये तो उससे भी बड़ी कोई चीज़ हो गई. सो साइंस आर नाउ प्लेंटी अराउंड अस, नॉट छोटे छोटे, बहुत बड़े बड़े आ गए. प्रॉब्लम सिर्फ ये है कि हम हमारे भुलाने की जो ताकत है माशाल्लाह बड़ी स्ट्रॉन्ग है. हमें महीना डेढ़ चाहिए, दो महीना चाहिए, हम भूल के उसके बाद फिर वापस शुरू हो जाते हैं. अब ज़ाहिर है बार बार यही बात जो है करनी ज़रूरी है कि यार द पेस एट विच वी वर ट्राइंग टू लिव आवर लाइफ, या प्रोग्रेस जिस तरह हमने उसको डिफाइन कर दिया था, या जो लाइफस्टाइल, जो कंफर्टेबल लाइफस्टाइल हमें दे दी गई थी, पहना दी गई थी कि यार ये एक्चुअली स्टैंडर्ड है, वो जो है सही है. उसके अलावा बाकी तमाम चीज़ें जो है ना, वो तो आप तो बैकवर्ड हैं, आप ये किस तरह की बात कर रहे हैं, आप वही पुराने कपड़े पहन रहे हैं, आप अपने बर्तन साथ लेके घूम रहे हैं, आप टोकरी में जो है ना सामान ला रहे हैं ले जा रहे हैं, आपको थैली नहीं चाहिए, ये किस किस्म की दकियानुसी आपकी हरकतें हैं. ये तो बहुत ही बैकवर्डनेस की एक वो है. वही सही था अनफॉर्चुनेटली. तो ये जैसे ही फौरन समझ में आना शुरू हुआ, मेरे हिसाब से आ गया, उसको बदलना बड़ा तेज़ी ज़रूरी है. हमारे पास अगले 20-25 साल, 30 साल, 40 साल की लग्जरी नहीं है टू आइदर फाइंड टेक्नोलॉजिकल एडवांसेस जो इस चीज़ को करेक्ट कर सके, या लोगों की फहम पे छोड़ दें, या उनकी आसानी पे छोड़ दें, यार हम ठीक है कोई बात नहीं हो जाएगा, ठीक हो जाएगा, वो नहीं है. सो अभी आफात के बाद एक और आफात, अभी मुझसे आप पूछ लीजिए, बारिशें होने वाली हैं, होंगी, मार्च अप्रैल में बारिशें हो जाएंगी, और फिर फिर से सैलाब आएगा, एक बार फिर कुछ इलाके डूब जाएंगे, एक बार फिर हम परेशान होंगे, फिर हम लोगों के लिए खाना या उसके चंदे जमा कर रहे होंगे, उनको रहने की जगह ढूंढ रहे होंगे उनके लिए. ये दिस इज़ वी आर इन इट नाउ एंड दिस इज़ गोइंग टू हैपन मोर एंड विद अ मच एक्सट्रीम सिवियरिटी. बिल्कुल. फॉर द लॉन्गेस्ट टाइम तो एटलीस्ट जहाँ तक मुझे लगता है, प्लीज़ करेक्ट मी इफ़ आई एम रॉन्ग, कि इन्वायरमेंट चेंज का जो इम्पैक्ट था वो तब तक एक्सेप्टेबल तो नहीं कहूँगा बट इग्नोरेबल था, क्योंकि कहीं और हो रहा था वो चेंज, वो यहाँ पे नहीं हो रहा था, वो मेरे साथ नहीं हो रहा था, वो आपके साथ नहीं हो रहा था. तो वो कन्वीनियंट था कि आप बोलें कि ओहो कितना बुरा हो रहा है और अपने काम में आगे चलें, और फिर वही जो कंज्यूमर ड्रिवन हैबिट्स थी कि अच्छा आपने चीज़ खाई फेंक दी, आपने कोई चीज़ इस्तेमाल की वो फेंक दी, कपड़े का जैसे आपने जिक्र किया फैशन से निकल गया तो आपने चेंज कर दिया. इस मुकाम तक पहुँचाने में अब अगर किसी भी एक एनवायरनमेंट के अंदर तीन स्टेक होल्डर्स हैं, आपके इंडिविजुअल्स हैं, आपकी कंपनीज हैं, आपके गवर्नमेंट है, इन तीन के बीच में आप क्या परसेंटेज ठहराएंगे जिम्मेदारी सब पे? हु डू यू थिंक इज़ द बिगर कल्प्रिट इन गेटिंग अस टू वेयर वी आर टुडे? You're asking me? I would say everybody. आप इसमें परसेंटेजेस नहीं डाल सकते, ना इसमें आप जिम्मेदारी का तायुन उस तरह से कर सकते हैं कि अब इसको फिक्स कौन करेगा, कि कंपनी फिक्स करे, कि हुकूमत फिक्स करे, कि इंडिविजुअल फिक्स करे, क्योंकि इंडिविजुअल्स ही उस कंपनी में भी बैठे हुए हैं, उन्हीं इंडिविजुअल से हुकूमतें भी बनती हैं. तो आपके जब तक आदत या आपकी वो जो इन्होंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया ना फहम, तो फहम और आगाही जो है वो आपकी अगर उस लेवल की नहीं है, तो ना हुकूमत के तौर पे आप अपने एक गवर्नमेंट फंक्शनरी के तौर पे आप कोई ऐसे इकदाम लेंगे जिसमें आप कोई इन चीज़ों को तदारक कर सकें, उन ख़तरात का मुकाबले की तैयारी कर सकें. बीइंग वाइज आफ्टर द इवेंट लाइक मरी, नो बिग डील, ठीक है आपने कुछ लोगों को नौकरी से निकाल दिया, कुछ को डिमोट कर दिया, दैट इज़ नॉट ऑन. आप रिएक्टिव किस्म के मोड में हर वक्त नहीं रह सकते. अगर हमें, जैसे इन्होंने कहा, हमें पता है बारिशें होंगी, हमारे शहर में क्या इतनी तब्दीली आ चुकी हुई है क्या उन बारिशों का असर नहीं होगा, क्या अब प्लास्टिक ख़त्म हो चुका है जो नालों को चोक नहीं करता, तो क्या होगा वो होने के बाद हम फिर से यही सब कुछ देखेंगे दोबारा? व्हाट आर वी डूइंग बिफोर दैट? क्या हम गर्मियों के मौसम में सर्दियों के अंदर जो फॉग आती है या स्मॉग होती है उसके लिए प्लान कर रहे हैं? क्या हम सर्दियों में बैठ के आने वाली हीट वेव के मुतालिक प्लान करते हैं? तो हमें एक तो ये रिएक्टिव होना छोड़ना होगा. दूसरा, ग्रोथ बहुत ज़रूरी है, ठीक है इसमें कोई शक नहीं है. हम जिस सतह पे हैं, हमारे लोगों को बहुत ज़रूरी है कि हम उनको उस सतह से ऊपर उठाएं, लेकिन पूरी दुनिया ने उस ग्रोथ जिसको डेवलपमेंट कहा जाता था उसके साथ अब एक प्रीफिक्स लगाया है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट. बिल्कुल.
कि ये जो अंधाधुंध हम भागे चले जा रहे थे किसी एक तरक्की के पीछे, उसने बहुत सी चीज़ों में तबाही का सामान किया है। तो हमें वो देखना है कि हम किस तरीके से अगली नस्ल के लिए भी तो कुछ छोड़ के जाएं। ये क्या हम कुर्राए अर्ज़ पे आखिरी नस्ल हैं? हमने क्या तय कर लिया है? तो एक ये चीज़ है। दूसरी, हुकूमत और कंपनियां और इंडिविजुअल्स, देखिए इनके अपने अपने जो शोबे हैं, अगर आप सिर्फ कंपनियों को की हद तक बात करें तो कंपनी वो आपके इंजन्स ऑफ इकोनॉमिक इकोनॉमिक ग्रोथ हैं, ठीक है। उनके प्रोसेसेस कितने डैमेजिंग हैं, कितने उनको वो ग्रीन कर सकते हैं, इसके ऊपर तवज्जो देनी चाहिए। हुकूमत इसमें क्या करेगी? ज़ाहिर है रेगुलेटरी पावर है हुकूमत के पास, वो कैरेट एंड स्टिक अपना वील कर सकती है। जो काम ऐसा नहीं कर रहा है जिससे हमारे माहौल को नुकसान पहुँच रहा है उनके बिज़नेस प्रोसेसेस से, उनके ऊपर वो फ़ाइन लगाएं। हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली वो फ़ाइन और इन चीज़ों पर तो बहुत जल्दी बात होती है, इंसेंटिवाइज हम नहीं करते अच्छा काम करना। किसी को आप इंसेंटिव दीजिए, कोई टैक्स बेनिफिट दें, कुछ करें ना, उससे वो ज़्यादा जल्दी उनके यहाँ प्रोसेसेस में आपको चेंज नज़र आएगा। दुनिया भर ने ये एक्सपेरिमेंट्स करके देख लिए। हमें ज़रूरी नहीं है कि हम वही दुनिया की तमाम गलतियाँ दोहराने के बाद सही चीज़ पे पहुँचें, ठीक है। वो तमाम चीज़ें करने की ज़रूरत है कि कंपनियाँ भी अपने प्रोसेसेस सही करें, हुकूमत भी ज़्यादा फाल हो। और जहाँ तक आपने एक इनफरादी ज़िम्मेदारी की बात की है, तो इनफरादी ज़िम्मेदारी हर शहरी की है, एक शहरी होने के नाते भी, उस कंपनी का फ़र्द होने के नाते भी और हुकूमत का फ़र्द होने के नाते भी। तो ये तो एक क्लोज लूप है, इसको आप अलग अलग नहीं देख सकते। और यही मेरे ख्याल में हमें आगे ले जाने में मददगार होगा, क्योंकि जब तक ये एक साथ काम नहीं करेंगे। और अगर आप देखिए कि SDG 1 अगर आपने अचीव करना है, कि आपने एलिमिनेटिंग ग्लोबल हंगर और एंडिंग पॉवर्टी करनी है, तो आप SDG 7 के बगैर नहीं कर सकते, जो कि आपको नेटवर्किंग और यू नो कोलैबोरेशंस की तरफ बुलाता है। बिल्कुल सही। कोई एक भी SDG गोल ऑन इट्स ओन जो है वो फिक्स नहीं है, वो हर एक दूसरे के साथ लिंक्ड है। लेकिन वो लिंकेजेस जो हैं वो SDG 17 से शुरू होती हैं, तो हम SDG 1 को कम्प्लीट करते हैं। तो हमें थोड़ा सा अब अपना जो है ना वो उसको देखने का तरीका मुख्तलिफ करना पड़ेगा, सॉल्यूशंस को देखने का। बिल्कुल सही। शहजाद, सेम क्वेश्चन, डू यू एग्री? यार बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन है, मेरा तो ख्याल ये है, ठीक है ना। और ये वी विल बी फोर्स टू सॉर्ट ऑफ रिजॉल्व दीज इशूज मच फास्टर। मदर नेचर विल इवेंचुअली, वो जो उसकी जो करेक्शन का प्रोसेस है ना, वो शुरू हो चुका है। बिकॉज ज़ाहिर है ये बना, एक प्लैनेट बना, मिलियंस ऑफ ईयर्स में इवॉल्व हुआ और एक ऐसी लिवेबल कंडीशन में आ गया जिसमें हम और आप बैठ के बहुत इन्जॉय करते हैं इस जगह को। और ये लग्जरीज ऑफ लाइफ स्टाइल्स जो हैं, हम आज से 100 साल पहले ये सब नहीं था ना, सिर्फ 100 साल जो है वो फ्रैक्शन ऑफ अ सेकेंड इन द एवोल्यूशनरी प्रोसेस आपकी, उसमें नहीं था ये। तो ये कि हम इसके आदि हो चुके हैं और इसके बगैर जो है हम, मेरे जो एक छोटा सा इख्तलाफ लोगों से अभी होना शुरू हो गया कि जी डेवलपमेंट को रीडिफाइन करें खुदा के वास्ते। यू कैन नॉट टेल मी कि जब तक ये तमाम चीज़ें जो आज की वेस्टर्न वर्ल्ड ने अडॉप्ट करके इस जगह तक पहुंचा दी हैं, वही एक डेफिनेशन है डेवलपमेंट की। डेवलपमेंट मीन्स कि यार आप एक रिलेटिवली सस्टेनेबल स्टाइल से रह रहे हों और आप सिर्फ उतना ही नेचर से ड्रॉ कर रहे हैं जितनी आपकी ज़रूरत है। वो ज़रूरत डिफाइन नहीं हो रही, वो प्रोग्रेस जो है और डेवलपमेंट जो है, उन तमाम चीज़ों की डेफिनेशन चेंज होना बहुत सख्त ज़रूरी है। हर आदमी को गाड़ी नहीं चाहिए ज़िंदा रहने के लिए, हर आदमी को एक वॉशिंग मशीन, टीवी, सारी गैजेटरी नहीं डिफाइन करती है कि जी वो नहीं होगा तो उसकी ज़िंदगी जो है वो एक्चुअली नए लेवल पर नहीं आएगी। लोग 100 साल पहले तक उनके पास कुछ नहीं था और दे वर फाइन, प्लैनेट वॉज इन अ मच बेटर कंडीशन और लिवेबल था फॉर द रेस्ट। आज नहीं है। सो अगर आप मुझे कह रहे हैं कि हमने प्रोग्रेस कर ली है लेकिन अब लिवेबल नहीं रहा, तो आप अपनी प्रोग्रेस लेके कहाँ जाने वाले? मैं ये सब मतलब दैट्स द क्रक्स ऑफ दिस क्वेश्चन। दैट्स अ वेरी ब्यूटिफुल ब्यूटिफुल स्टेटमेंट कि ये प्रोग्रेस लेके जाए कहाँ जब घर बचा ना हो। कहावत है कि जी हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ और द फ्यूचर डेफिनेटली मिमिक्स अ हिस्ट्री। व्हाट वॉज a sustainable lifestyle like 20, 30 years ago, which you wish would come back now? I would, you know, surprisingly, mere nana, for example, I draw a lot from him because wo ek bade hands-on aadmi the. To wo jab aaye Pakistan, hijrat
करके और आके उन्होंने उनको जगह मिली और उन्होंने घर अपने हाथ से बनाया पूरा, वो घर ही पूरा हाथ से बनाया, मतलब इतने ज़्यादा हैंड्स ऑन आदमी थे। अच्छा, फिर पीछे हर तरह का दरख्त होना चाहिए घर में, फिर एक गाय भी होनी चाहिए, एक बकरी भी होनी चाहिए, फिर सब्जियां उनकी अपनी उसी घर में उग रही हैं। और कोई बहुत बड़ा घर नहीं था, मतलब ये ड्रिक कॉलोनी के आबादियां जो थी उनमें से एक रीजनेबल घर था, और कोई चीज़ वेस्ट नहीं थी उनके यहाँ, उनके लाइफस्टाइल से जो भी चीज़ निकला, मतलब हम उनके घर जब जाएँ तो कोई ना कोई वो बेल से करेले तोड़ के करेला कीमा बन रहा है, तो फलानी लौकी वहाँ से तोड़ के हो रही है। योर लोकलाइज फूड, यू डोंट हैव टू गो बाजार जा रहे हैं तो वो टोकरी कहाँ है, टोकरी कहाँ है, टोकरी ली वो गए जाके उसी में आ रहा है, किसी उनके पास थैलियाँ नहीं थी, किसी रेडी वाले के पास, किसी और के पास कोई थैली नहीं थी। ये मतलब दिस इज माई जो चीज़ मुझे याद है। उससे पीछे और थोड़ा चले जाएँ तो ये तो बड़ा स्टैंडर्ड था कि हर घर में कोई गाय भैंस बंधी होती थी, दूध अपना होता था, बकरी अपनी होती थी, इन्हों तो फूड प्रोडक्शन अपनी करीब करीब होती थी, कपड़े ईद बकरीद पे अगर कभी बन गए, एक जोड़ा बन गया वो चल रहा है, और नहीं भी है तो वो धुल के दोबारा इस्तेमाल हो गया, कोई बड़ी बात नहीं थी, वो तो हमेशा ही होता था। सो एक्सेसिव कंज्यूमरिज्म, एक्सेसिव कंजम्पशन, पहले तो दैट हैज़ टू बी लेट गो, ठीक है ना। और द राइट टू वेस्ट वट एवर आई वॉन्ट बिकॉज यू नो आई हैव बॉट इट सो आई कैन वेस्ट इट इज इम्पॉसिबल टू, आई थिंक वो दैट डिफाइंस प्रीटी मच तमाम आपकी एक्टिविटी, और वो आपकी लाइफ स्टाइल को जो है ना कंटेन करने के लिए बड़ी आसान हो जाती है। तो वो खाना हो गया, और उसके अलावा दुनिया की अपनी हर स्फीयर में अगर आप देख लें, टाइम ले लें, आप किसी भी चीज़ को ले लें, उन तमाम चीज़ों को कर्टेल आप कर लेंगे, ऑटोमेटिकली यू विल गो बैक टू दैट लाइफ स्टाइल जो सस्टेनेबल हो जाएगी। बिजली ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करेंगे, पानी ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करेंगे, everything will start coming back, which is more mindful of your consumption, I suppose, then you are aware of what you're consuming. Oh, absolutely. Because aapke samne wo cheez janam bhi le rahi hai, aap use bhi kar rahe hain, uski life cycle aapke samne uski chal rahi hai, so you at least you are aware ki aap jo aap consume kar rahe hain uski repercussions kya hain, uski next steps kya hain, uski waiting line kya hai. Ek ye bada open ended sawal hai ye aap dono ke liye ki for a lot of people out there, they were born in a world which said, जो शदाद आपने बात बोली थी कि कंज्यूम कंज्यूम कंज्यूम, गो लुक फॉर मोर मनी, गो लुक फॉर मोर रिसोर्सेज टू होल्ड, हाउ डिड दैट बिकम द थिंग फॉर द इंटायर पॉपुलेशन एंड दैट टू सो क्विकली? क्योंकि अगर आप जिक्र ये कर रहे हैं कि आपके ग्रैंड फादर वॉज लिविंग अ वेरी सस्टेनेबल लाइफ स्टाइल not too far back, I assume. ये किस तरह अचानक से ये शिफ्ट आया कि अच्छा होर्ड करें, चीज़ों को ज़ाया करें, चीज़ों को चीज़ों की अहमियत ना करें? देखिए, मैं प्रॉब्ली इनके ग्रैंड फादर की जनरेशन तो थोड़ी सी इधर ही हूँ अब इतना तो अच्छा देखें, ये अब ये बहुत ज़्यादा अगर इसको अनपैक करने की कोशिश करेंगे, इट्स अ वेरी कॉम्प्लेक्स थिंग, क्योंकि आप अर्बनाइजेशन देखें, आपकी जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन है ये उससे जुड़ी हुई तमाम चीज़ें हैं, आपकी मैन्युफैक्चरिंग है, आपकी मास प्रोडक्शन है, ये तमाम चीज़ें उसके साथ ज़ाहिर है आपकी इकोनॉमीज ऑफ स्केल आ गई, आपको चीज़ें जो पहले सिर्फ अमीर लोग ले सकते थे अब वो आम जो मीन्स वाले लोग हैं वो भी ले सकते थे, नथिंग रॉन्ग विद इट, येस इट्स लाइक अ डेमोक्रेटाइजेशन ऑफ मीन्स के आप वो चीज़ें इस्तेमाल कर सकें जो कि पहले सिर्फ कुछ कुछ लोगों को होती थी, फाइन, लेकिन कहाँ वो आउट ऑफ सिंक चले गए, जैसे हम नीड और वांट में बिल्कुल फर्क करना भूल गए। आई नीड टू हैव आइसक्रीम इज समथिंग माई किड्स यूज टू से, आई सेड नो यू वांट टू हैव आइसक्रीम, ठीक है, यू डोंट नीड टू हैव आइसक्रीम, सो आई मीन ओके ऑन अ लाइटर नोट, लेकिन जनरली जो एक एक्सेसिवनेस यहाँ पे आई है वो नीड्स और वांट्स में वो ब्लर हो गई लाइंस, ठीक है। अच्छा, अब ये भी नहीं हो सकता कि सब पीछे की तरफ मुड़ के जाएं, गुंजान आबाद शहर हैं, आपकी वर्टिकल लिविंग है, आप हर घर में ना बकरी हो सकती है, मुर्गी भी नहीं हो सकती, आप हो सकता है आपके घर में बैल्कनी भी ना हो, कराची के 60% शहर का जो हिस्सा है वहाँ पे जैसे लोग रहते हैं उनकी तो बैल्कनी नहीं होती, तो वो तो एक बेल भी नहीं लगा सकते,
ठीक है, तो अब ये इस तरह से हो गया है, लेकिन अब हम उसको मस्मार नहीं कर सकते. इट्स वेरी ईजी एंड दिस इज़ वाई जो हमारी जो ग्रीन फ्रटर्निटी है इट्स नॉट रियली लाइक्ड बाय वेरी लॉट ऑफ पीपल, इसके वो समझते हैं कि हम कोई यूटोपिया में लेके जाना चाह रहे हैं. हम यूटोपिया की बात नहीं करना चाह रहे, लेकिन हम डिस्टोपिया की तरफ भी नहीं भेजना चाहते लोगों को. ठीक है, देयर हैज़ टू बी अ मिडल वे कि अब जो चीज़ है उसमें हम क्या बेहतरी कर सकते हैं. अगर ये कराची एक कॉन्क्रीट जंगल है तो उसमें जैसे मैंने ये कहा ये एक सिर्फ डॉट है जहाँ अभी हम बैठे हुए हैं. ये डॉट पहले कचरा कुंडी था, अब कचरा कुंडी नहीं है. तो ये इसका मतलब है ये हो सका है. इन्होंने एक नंबर बताया आपको पार्क्स का, अगर एक में हो सकता है तो औरों में भी हो सकता है. ठीक है, तो हमें रिसोर्सेज देखनी है, हमें प्रायोरिटी सेट करनी है. ऐसी बात नहीं है कि पार्क्स की डेवलपमेंट के लिए रिसोर्सेज ऑलरेडी एलोकेटेड नहीं हैं. हैं, हमें ये देखना है कि हमारी प्रायोरिटी क्या है. अगर हम क्लाइमेट चेंज का लेंस लगा के देखते हैं और जैसे इन्होंने कहा कि कुछ क्विक फिक्सेस चाहिए, वी कांट बी रिएक्टिव. हमें कुछ एक्शंस प्रोएक्टिवली लेने की ज़रूरत है टू बी प्रिपेयर्ड. ठीक है, क्योंकि क्लाइमेट चेंज इज हैपनिंग. ये जो आपने कहा ना कि जब तक हमारे साथ नहीं हुआ, एक्चुअली हम वो हैं जिनके साथ हो रहा था. दुनिया के वो ममालिक जो जिसको हम ग्लोबल नॉर्थ कहते हैं वहाँ उसके इम्पैक्ट नहीं थे. ग्लोबल साउथ में सिर्फ हम नहीं, बांग्लादेश है, इंडिया है, श्रीलंका है, वियतनाम, नेपाल, अफगानिस्तान, इन सब जगहों पे ये अब से बहुत दिन पहले तकरीबन दो डेकेड से आपको कहीं कहीं उसके नज़र आ रहे थे. अब वो मीडिया का दौर है, अब उसकी बातें आया हो इस तरह से हुई कि ये कितनी बड़ी प्रॉब्लम है कि स्वीडन में बैठी हुई एक लड़की, स्कूल चाइल्ड, जिसके मुल्क को ना उस तरह से कोई क्लाइमेट चेंज से ख़तरा है, ना उसके यहाँ के प्रोसेसेस इतने वो ग्रीन या ब्राउन इश्यूज के अंदर हैं, दे आर ऑलरेडी प्रिटी यू नो इको फ्रेंडली, लेकिन उसको पता चला कि ये कितना बड़ा मसला है. तो उसने वहाँ से एक तहरीक शुरू की. क्यों? ग्रेटा थनबर्ग को वो ख़तरा तो नहीं है जो मेरे इस मुल्क के, मेरे इस सूबे के डेल्टा के लोगों को है, या मेरे जो मुल्क में जो ग्लेशियर्स के करीब रहते हैं उनको है मेल्टिंग ग्लेशियर से, या मेरे वो मुल्क में जो किसान हैं जिनके आपको प्री मानसून की वजह से खड़ी फसलें तबाह हो जाती हैं, या पानी की कमी हो रही है डेजर्टिफिकेशन की वजह से, तो हमारे लोगों में माइग्रेशन हो रही है, वो पानी की तलाश में इधर उधर भटक रहे हैं. बिल्कुल, ये चीज़ें तो वहाँ नहीं हो रही थी, लेकिन चूंकि अब आगाही का दौर है, आपके पास ये अवेयरनेस है कि दिस इज़ नॉट समथिंग दैट इज़ गोइंग टू ओनली हैपन हियर, इसके रेपरकशंस होते हैं. हमारे वो जो मेहरबान हैं जो हमें बहुत सी इमदाद देते हैं, वो महज इसलिए नहीं देते आउट ऑफ द गुडनेस ऑफ देयर हार्ट, इट्स देयर टैक्स पेयर्स मनी, वो इसलिए देते हैं कि जब इस तरह की तबाही दूसरे ममालिक में आती है तो उस वक्त उनको और ज़्यादा देना पड़ता है फिर इमदाद, क्योंकि दैट्स द ग्लोबल थिंग नाउ, यू नो यू वांट टू बी सीन एज अ डू गुडर. बिल्कुल, तो वहाँ पे अब सोल्यूशन है ना. ठीक है ना, बिल्कुल. तो वो अब इस तरीके से दे ऑल्सो नीड टू बी पार्ट ऑफ दैट सोल्यूशन, एंड पीपल हैव रियलाइज दिस इज़ अ ग्लोबल प्रॉब्लम, इसीलिए वो ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं इसको अब. क्लाइमेट चेंज का लफ्ज़ जो है वो भी उसी तरह से एक सर्कुलर एक इशू है, इकोसिस्टम कहते हैं हम उसको. ये नहीं कहते कि ये बायोडाइवर्सिटी अलग है और प्लांट लाइफ अलग है, इंसेक्ट लाइफ, एवरीथिंग इज़ अ सिस्टम. बिल्कुल सही. सो कोई एक भी चीज़ आप उसमें से निकालते हैं तो जैसे वो आपके टायर में पैच लगता है तो वो फिर सही आपकी स्मूथली नहीं चलती. तो दिस इज़ व्हाट वी हैव डन, सो दे कांट जस्ट पुट अ पैच. दैट लीड्स टू अनदर एंगल ऑफ द कन्वर्सेशन or the debate. Environmental sustainability or lack thereof is not a very equal spreader. It doesn't affect all of us equally. Mere pe impact kuch aur hai, Shahzad sahab pe kuch aur hai, aap pe kuch aur hai. Would you like to share some thoughts on that? How is it not inclusive? Dekhen, ye iske to डॉक्यूमेंटेड एविडेंस है ऑफ डिसप्रोपोर्शनट इम्पैक्ट्स ऑफ क्लाइमेट चेंज.
और इसीलिए जब वो और मैं उसकी टेक्निकलिटीज़ में नहीं जाना चाहती, वो ज़ाहिर मौजू नहीं है, जो डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटी वाली पहले बातें होती थी, अब लोग कह रहे हैं कि ग्लोबल लेवल पे भी कहें कि नहीं नहीं हम उन चीज़ों पे अब नहीं पढ़ सकते, वी वेस्टेड अ लॉट ऑफ टाइम कि अच्छा इसके ऊपर ज़्यादा जिम्मेदारी है और इसकी ज़िम्मेदारी कम है. इट्स अ ग्लोबल फिनोमेना, इट्स अ शेयर्ड प्रॉब्लम एंड वी हैव टू फाइंड शेयर सोल्यूशंस. लेकिन अब इसमें अगर आप मुख्तलिफ लेंस लगाना शुरू करें और उसके बाद सिर्फ इसी एक इशू को देखें, जेंडर के एलिमेंट को देखें, ठीक है, देर इज़ अ डिसप्रोपोर्शनेट इम्पैक्ट ऑफ वेमेन ऑन वेमेन एंड अदर जेंडर्स देन मैन, ठीक है, फिजिकल एबिलिटी की वजह से भी, आपके जो सोशल कंस्ट्रक्ट ने उनके लिए जो जेंडर रोल्स डिफाइन किए हुए हैं उसकी वजह से भी, दे के नॉट स्टेप अप एंड यू नो एक्सेस दी फेसिलिटीज ऑफ रिलीफ एंड एड. अगर मैं बहुत ही क्रूडली, अगर कहीं सैलाब आता है तो आप खुद देखिए ना, जो जिस तरीके से जैसे भी दे दी जा रही हो, चाहे वो एयर ड्रॉप किया जा रहा हो, चाहे आप यहाँ से जो बिरयानी के पैकेट वेरी कैलसली फेंके जा रहे होते हैं ट्रक से जाते हुए, हु गेट्स एक्सेस टू इट? नॉट द वेमेन, नॉट द एल्डरली, नॉट द डिफरेंटली एबल्ड, द चिल्ड्रन, द सिक. सो डिफरेंट इम्पैक्ट्स हैं ना सबके ऊपर. एक ये चीज़ है, पॉवर्टी में जो लोग ऑलरेडी स्टीप्ड हैं उनके ऊपर ऑब्वियसली ज़्यादा इम्पैक्ट आता है. जब वो घर अगर आपका फ्लड है, मेरे घर पे भी नुकसान हुआ था उस बारिश में, मैंने रिपेयर करा लिया. कई लोग ऐसे हैं ना जिनके अभी ना घर हैं ना रिपेयर कराने के उनके पास वसाइल हैं, तो डिफरेंट इम्पैक्ट्स ऑन डिफरेंट पीपल. सो वी नीड टू अंडरस्टैंड, फार्मर्स, बिग फार्मर्स विल बी एबल टू प्रोबेबली पुल देमसेल्फ, जो जिसकी हम बात करते हैं रिजिलियंस, ये वहाँ वल्नरेबिलिटी और रेजिलियंस को आप साथ साथ देखते हैं कि रेजिलियंस क्या चीज़ है, कि हु हैज़ द कैपेसिटी टू बाउंस बैक टू द सेम लेवल वेयर दे वर व्हेन दे वर हिट बाय एन इम्पैक्ट. सो व्हेन यू सी दोज इम्पैक्ट्स यू विल सी दैट देयर आर डिफरेंट लेवल्स ऑफ रेजिलियंस अमंगस्ट पीपल. तो दैट मीन्स देयर आर डिफरेंट इम्पैक्ट्स. कैपेसिटी नहीं होती बहुत से लोगों में रेजिलियंस की, सो दैट मीन्स दे आर मोर वल्नरेबल. बिल्कुल सही. और रेजिलियंस टू अ लार्ज एक्सटेंट अगेन इज पुटिंग अ बैंडेज ऑन द प्रॉब्लम. आई एटलीस्ट व्हाट आई फील कि बोलना कि कोई कॉम रेजिलियंट है, इट्स एन एक्सक्यूज टू से कि अच्छा वो दे आर नॉट इन द बेस्ट ऑफ शेप्स बट एटलीस्ट दे हैव हाई मॉरल्स. सो या आई डोंट लाइक द वर्ड रेजिलियंस, नॉट ऑफ द टेक्निकल डेफिनेशन, बट द वे इट इज सॉर्ट ऑफ pasted on a community which hasn't just died out. तो ये क्या बात हुई कि ये बड़े resilient हैं, आप इनके ऊपर कितनी भी मुसीबतें आने दें ये मरते नहीं हैं. So from that angle, the way it is used and overused and abused, this word, why should somebody have to be resilient? Why can't we be prepared? Why can't we, you know, be armed with the tools which does not push us down on that level of vulnerability? एक तो ये. दूसरा, इसी तरीके से क्लाइमेट चेंज, हम बड़ी आसानी से अपनी बहुत सी इनफिशेंसीज और नालायकियाँ क्लाइमेट चेंज की दहलीज पे डाल देते हैं और बरियो ज़िम्मा हो जाते हैं. जी क्लाइमेट चेंज की वजह से कराची में अर्बन फ्लडिंग हुई थी, नहीं, इट वाज अ म्यूनिसिपल फेलियर. अगर आप लेक के अंदर, एक ड्राइड लेक के अंदर आप एक आबादी बसा देंगे तो बारिश में पानी ने अपना रास्ता लेना है और वो डूबेगी. अगर आपने सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट नहीं की है, नाले क्लियर नहीं हुए हैं, आपने वहाँ पे प्लास्टिक जमा होने दिया या वट एवर एल्स इज़ ब्लॉकिंग और चोकिंग दैम, तो ये क्लाइमेट चेंज की वजह से अर्बन फ्लडिंग नहीं हुई थी. क्लाइमेट चेंज की वजह से ये ज़रूर हुआ होगा, विच इज़ ऑल्सो नॉट ए डेफिनेट थिंग, कि मोर देन यूजल रेनफॉल हुई है, जो कि ऐसा भी नहीं है, इससे ज़्यादा भी हुई है. और एक पीरियड में कराची का ये रिकॉर्ड है 100 साल से ज़्यादा का, कि इसमें हर 10 साल में 2 साल मोर देन नॉर्मल रेनफॉल होती है. और अगेन लाइक आई सेड कि मैं चूंकि इनके नाना की उम्र से थोड़ी सी शायद कम होंगी, तो मैंने 3-4 अपनी इसी ज़िंदगी में सिक्लिकली देखा है इस तरह के, जिसमें हमारे दीवारें भी गिरी हैं, जिसमें हम इतने इतने पानी में सदर में एम्प्रेस मार्केट में कॉलेज से आते हुए फंसे हैं, जिसमें हम घरों से नहीं निकल पाए, जिसमें जहाँ मेरी रिहाइश है फेस 4, वहाँ नेवी की बोट्स ने लोगों को एवैक्यूएट किया है. ये हर डेकेड में एक आध दफ़ा हमने देखा है. तो क्लाइमेट चेंज के ऊपर सारा इल्ज़ाम दे के बरियुज़िमा होना भी जो है ये हमें अब छोड़ना चाहिए. हमें देखना है कि किस किस तरीके से हमने लोगों का जो रिजिलियंस इंडेक्स ही अगर हम उसको कहने पे तुले हुए हैं उसको बढ़ाना है.
उनकी वल्नरेबिलिटीज को कम करनी है, क्योंकि ये पुश एंड पुल है एक तरह, ये इट्स लाइक अ सीसॉ कि आपकी वल्नरेबिलिटी अगर ज़्यादा है तो आपकी रेजिलियंस कम है एंड वाइस वर्सा. सो वी नीड टू फाइंड दैट बैलेंस कि लोगों के ऊपर इतनी मुसीबतें ना आएँ कि फिर वो अगर मर नहीं जाते तो लोग कहते हैं कि ये बड़े जीते हैं, देखें इनके ऊपर कोई बात नहीं है, इनके ऊपर कुछ खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, इनके लिए कोई इंतज़ाम करने की ज़रूरत नहीं है. बिल्कुल. व्हाट इंटरेस्टिंग फूड फॉर थॉट. दैट्स अब मेरे जहन में बार बार ये आ रहा था कि वो रेजिलियंस से कॉकरोच जहन में आता है. मरते नहीं है वो, आप उनको किसी देयर वेरी रेजिलिएंट स्पीशी, देयर ऑलवेज अराउंड, आप उन्हें कुछ भी कर लो तो हाँ. से एंड आई थिंक द होल कॉन्सेप्ट ऑफ दिस होल रेजिलियंस, आई होप आई एम proven wrong, but that's not going to be the case. The way things are, it is going to change so drastically. कि आप सारा वक्त उस resilience से ज़्यादा मुझे survival समझ में आता है. It's survival. आप किसी भी हालत में हो, कैसी भी मार खाएं, किसी भी किस्म की आफात से गुजर रहे हों, उसके बाद आपने ज़िंदा रहना है. वो ज़िंदा रहने की कोशिश जो है, दैट सर्वाइवल एंड सर्वाइव, उसको आप फिर आखिर में पैकेज कर दें रेजिलियंस कह के. और दैट्स नॉट रियली द आंसर टू दिस होल सोल्यूशन. अगर आप कुछ पता है आपको कि भाई ये होने वाला है, तो आप उसकी क्या तैयारी कर रहे हैं इज द क्वेश्चन. रेजिलियंसी इज़ नॉट द आंसर टू दैट. बिल्कुल सही. एंडिंग थाट्स 2022 एंड बियॉन्ड, अगले 5 साल जो शायद हमारी फॉर लाइफ ऑन दिस प्लानट माइट बी द मोस्ट क्रिटिकल 5 years वी हैव एवर सीन परहैप्स. What are your hopes and what do you actually see happening? So that's all. देखिए जी, मुझे जो जिस छोटी सी डोमेन में मैंने कदम रखा है, प्रॉब्लम ये कि मसाइल बहुत ज़्यादा है, ठीक है ना, और हमने बहुत जल्दी अपने मसाइल जो है ना वो एस्केलेट करके उस पोजीशन पे ले आए हैं कि वहाँ से रिवर्स लगाते हुए हमें समझ नहीं आ रही है. हम प्लास्टिक से जान छुड़ाएं, हम फॉसिल फ्यूल से जान छुड़ाएं, हम दरख्त लगाना जो है उसको उसकी तरफ को बात करें, किस तरफ देखें, किस तरफ काम करें. और दिस इज़ एन ओवरवेलमिंग सिचुएशन फॉर दिस. पॉपुलेशन हमारे कंट्रोल में नहीं आ रही है इस जिस तेज़ी के साथ. इतनी से टाइम में बिलियन से हम 7.5 बिलियन लोगों तक पहुंच गए प्लैनेट के ऊपर, जो कि इस प्लैनेट की रिसोर्सेज को खा रहे हैं, इस्तेमाल कर रहे हैं. वो किसी भी इक्वेशन के मुताबिक सस्टेनेबल नहीं है, ठीक है. अच्छा, क्या करें अब? तो मुझे अपनी तरफ से सिर्फ ये समझ में आता है कि यार, मैं एक कराची में रहने वाला एक सिटीज़न हूँ, मैंने एक छोटा सा ट्रायल किया, वो समझ में आया. मुझे ये समझ आ रहा है कि जो 3-4 बड़े प्रॉब्लम्स इस शहर पे आए हैं और आएंगे बेशुमार, उसका सोल्यूशन मुझे इन दरख्तों में नज़र आता है, फॉर एग्ज़ाम्पल, ठीक है ना. इसके साथ जो बाकी काम करने हैं वो तो करने ही हैं. फॉसिल फ्यूल का ख़त्म करना है, प्लास्टिक, फ्लान आटम का, सारी चीज़ें, अपनी फूड सोर्स ठीक करनी है. आई मीन, जो चीज़ हम खा रहे हैं उसके बाद हम जिंदा कैसे हैं, दैट्स सरप्राइजिंग एज़ वेल. लेकिन अपने आप को घेर लें दरख्तों में, उसके लिए एक ख्वाब देख लिया है, और बड़ा ख्वाब देख लिया. पहले से ज़्यादा ग्रीड ऑब्वियसली वो है कि जी हम इस चारों तरफ अपने आप को इन जंगलात में घेर लें, बिकॉज दैट विल सेव अस फ्रॉम क्लीनिंग द एयर, पहली बात. दूसरा ये अर्बन फ्लडिंग, तीसरी चीज़ हीट आइलैंड इफ़ेक्ट. ये 3 मेजर इशूज़ जो इस आबादी को डायरेक्ट इम्पैक्ट करेंगे और बेशुमार इम्पैक्ट करेंगे, उससे हम कुछ बफर क्रिएट करेंगे, ठीक है. और इन एन अर्जेंसी करना है, हम बहुत लेट हैं, ऑलरेडी लेट हैं. मैं 1.5 साल से एक्चुअली एक प्लेटफॉर्म बना के अर्बन फॉरेस्ट कोलिशन का एक प्लेटफॉर्म बना दिया कि जी सिटीजन्स को मोबिलाइज करें, जो पुश करें इस एजेंडे को गवर्नमेंट साइड पे भी, इंडिविजुअल साइड पे भी, कॉर्पोरेट साइड पे भी, और इंटरनेशनल कम्युनिटी में भी, ताकि भाई बचाओ, हम मतलब इस बचाओ के जो स्टेप्स हैं वो ये हैं और हमें लेने हैं, और हमें इसमें काम भी करना है और सपोर्ट भी चाहिए और अपनी सपोर्ट भी जनरेट करनी है दोनों तरफ से. तो मैं उस एरिया में मैं काम करने के लिए मतलब भाग दौड़ कर रहा हूँ. तो चले जाएंगे इस दुनिया से, लेकिन जाते जाते कोशिश करेंगे कुछ कर जाएं. बिकॉज फिर वही मैं लोगों से कहता हूँ, एक सवाल अपने आप से बार बार कर रोज़ाना करें, आपके बच्चे कहाँ सांस लेंगे और कहाँ ज़िंदा रहेंगे? आपको क्लैरिटी है इसकी? अगर आप बिल्कुल क्लियर हैं कि हाँ, वो बिल्कुल ठीक रहेंगे, हर चीज़ बिल्कुल ठीक ठाक रहेगी, बेहतरीन, आप सुकून से जो कर रहे हो करते रहें. और अगर आपके ख्याल में कि नहीं, ये एक मुश्किल हो सकती है, तो अगर आप सबसे ज़्यादा अटैचमेंट यही है ना कि आप आने वाली नस्लों को, तो अपनी खास तौर पर नस्ल को, दूसरों के बच्चों की इतनी फिक्र नहीं, बट अपने बच्चे कहाँ रहेंगे वो ज़रा सबसे ज़्यादा अहम है. उनके लिए इन मुश्किलात का क्या आप तोड़ या इलाज कर रहे हैं, आज कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं,
कल तो आप खाली उन्हें मतलब सिर्फ वही सर्वाइवल वाली कंडीशन में होंगे. तो दैट्स माई ओनली थॉट प्रोसेस एट दिस टाइम, बिकॉज मैं बहुत छोटा सा पुर्जा हूँ इस छोटे से काम में. तो आई थिंक दैट्स दैट माइट बी स्मॉल फॉर यू, बट दैट्स ह्यूज फॉर अ लॉट ऑफ पीपल ऑफ दिस सिटी एंड ऑफ दिस कंट्री. आफिर ही आपसे भी सेम सवाल, होप्स एंड एक्सपेक्टेशंस. देखिए जो आप बात कर रहे हैं ना कि क्या मसाइल होंगे, तो उसमें इस तरह के मसाइल की वार्निंग हमें को पिछले 2-3 दहाई से मिल रही है. और दुनिया किस जिसको कहा जाता है टिपिंग पॉइंट्स, कई टिपिंग पॉइंट्स क्रॉस कर चुकी है. कई चीज़ें ऐसी हैं अब वो दोबारा रिस्टोर नहीं होंगी. कई स्पीशीज़ ऐसी हैं जो अब नापैद हो गई, तो ज़ाहिर है दोबारा वो पैदा नहीं की जा सकती अनलेस जुरैसिक पार्क की तरह कोई आपको कुछ मिल जाए और वहाँ से आप जीन्स वगैरह ले लें, डीएनए निकाल लें. ठीक है, सो ऑन अ सीरियस नोट, जो है हमें उसको एक तो मेंटेन करना है, अगली नस्ल के लिए करना है. ही इज़ एब्सोल्युटली राइट कि हम अगर अपने आप को हम इस बात में अगर यकीन रखते हैं कि हम इस कुर्रे अर्ज़ पे आखिरी नस्ल नहीं होना चाहते, तो हमने फिर आगे अपनी नस्ल के लिए कुछ करना है. दूसरा जो आबादी की बात है, तो डॉक्टर आदिल नजम क्लाइमेट चेंज के बहुत बड़े एडवोकेट हैं और बहुत बड़े एकेडमिशियन हैं. उन्होंने सिंपल एक चीज़ कही भी है कि जितनी आबादी का दबाव हमारे इस कुर्रे अर्ज़ की रिसोर्सेज पे है, उसके हवाले से हमें बका के लिए 3 इसी तरह के प्लैनेट चाहिए. तो हमारे पास हैं तो नहीं, एक ही है, तो फिर हर एक के हिस्से में कम आएगा, पहले से ज़्यादा डिग्रेडेड आएगा. सो हमें उसका इंतज़ाम करना है. अब उसमें क्या किया जा सकता है? इन्होंने कहा कि मैं एक छोटा सा पुर्जा हूँ. हर एक अगर अपने आप को छोटा पुर्जा समझ के कम अज़ कम अपने इर्द गिर्द कोई फिक्स कर ले. आप कर रहे हैं ना, आप आज इस मौजू पे बातचीत कर रहे हैं, ठीक है, एज अ कम्युनिकेशंस पर्सन आप वो पुर्जा हैं जो कि एक उस मौजू के वो लेके चल रहे हैं जिसके ऊपर बात होनी ज़रूरी है. इसी तरीके से मैं अपने आप को देखती हूँ, मेरा कम्युनिकेशन से भी ताल्लुक़ है. मैं उसको थोड़ा सा और आगे ले गई हूँ, मैं उसको ट्रेनिंग्स में ले गई हूँ, क्योंकि मुझे अल्लाह ने मौका दिया है कि मैं जाके देख सकूँ कि किस तरह से इम्पैक्ट्स हो रहे हैं, उन कम्युनिटीज़ के साथ क्या हो रहा है. वहाँ पे भी उनके साथ उनके हालात जानने का मौका मिला. मैं चाहती हूँ कि जो मैं देखती हूँ मैं उन लोगों तक उस चीज़ को पहुँचाऊँ जो नहीं जा पाते. हर एक के बस में नहीं है, हर शख्स डेल्टा में जाके डेल्टा की डिग्रेडेशन और वहाँ के लोगों के जो अबतरी है हालात की वो देख के ज़रूरी नहीं कि फिर कोई एक्शन ले या उस चीज़ को समझे. जिन्होंने देखा है हम लोगों ने, हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम आगे इन चीज़ों के बारे में. सो एवरीबडी हैज़ अ रोल टू प्ले इसमें. ये कोई भी ऐसा नहीं है कि वो बैठ के कहें कि अच्छा मेरे लिए तो सब कुछ ठीक है. किसी के लिए भी ठीक नहीं होगा. आपने अगर मछली भी खानी है तो आप के अगर इंडस्ट्रियल प्रोसेसेस इस किस्म के हैं कि वो जहर फेंक रहे हैं पानी के अंदर, तो वो जहर मछली के ज़रिए आपके डाइनिंग टेबल पर आ रहा है और सब्जियों में आ रहा है, डाइनिंग आपकी दवाओं में आ रहा है, आपकी हर चीज़ में, आपकी सांस के साथ क्या जा रहा है अंदर, स्मॉग में क्या होता है. सो वी नीड टू अंडरस्टैंड कि एवरीबडी हैज़ टू बिकम अ पार्ट ऑफ दैट फिक्स. कोई भी मेजर जो है वो छोटा नहीं है. बिल्कुल. ऑन दैट नोट आई वुड लाइक टू एंड दिस पॉडकास्ट, बट नॉट बिफोर आई कैन एक्सप्रेस माई ग्रेटिट्यूड, माई थैंक्स टू द बोथ ऑफ यू फॉर ज्वाइनिंग टूडे. I can't think of anyone better for this panel to talk to us about the importance and the criticality of the situation that we are currently living in, and how just by doing a small part, being a small cog in a very large system, we can at least start the change for a better, brighter future. Thank you so much for being a part of this. I'm extremely honored, and I hope to have you guys again on this panel soon again. Thank you so much. Thank you very much for having us and thank you allowing us to just sort of vent on the issues that that matter to us very much. At least it might be vent to you, it's knowledge for us. So vent and rant both. I think everyone stands to learn from it at the end of the day. Absolutely. Thank you. Thank you so much. Fantastic. Thank you. Thank you so much for watching. Have a good day, and I hope that the year ahead of us and the years ahead of us are better, brighter, safer, not just for us, but for the generations to come. We'll see you next week with another episode. Thank you for watching today.